नमस्कार, अंजलि ब्यूटी केयर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको बालों में क्रिम्पिंग करना बताएंगे। सबसे पहले आपको बालों को प्रेसिंग करके छोड़ना है। छोड़ने के बाद वो ही ईयर टू ईयर हमने पार्टीशन करनी है। फिर हमने पीछे से भी 2 पार्ट में इसको करना है। क्रिम्पिंग में आपने ज्यादा बालों में क्रिम्पिंग नहीं करनी। वैसे तो क्रिम्पिंग की जाती है पफ बनाने के लिए। वैसे ही आपने नीचे से थोड़े से बाल लेने हैं, बाकी बालों को ऊपर छोड़ना है। बालों के अंदर क्रिम्पिंग मशीन को हमने प्रेस करना है। हल्के हाथ से दबाते जाना है बालों को। इसमें भी सेम वही होगा कि अगर आपको लग रहा है कि आपके बालों में क्रिम्पिंग नहीं हो रही तो आप इसका टेम्परेचर बढ़ा सकते हैं। ओरिजिनल बालों में 200 तक आप कर सकते हैं। मेरे पास डमी है इसलिए मैं 160 180 तक ही रखूंगी क्योंकि इसके बाल जल जाएंगे। उसके बाद थोड़े से बाल हम छोड़ेंगे। अब हम दूसरी साइड से भी थोड़े से बाल उठाएंगे। सेम उसको भी ऐसे ही करते ही नीचे लेके आएंगे। आपको क्रिम्पिंग का लुक लास्ट में ही पता लगेगा कि कैसा आ रहा है। फिर नीचे वाली साइड से थोड़े से बाल लेंगे, बाकी बालों को हम ऊपर टक कर देंगे। वैसे ही हमें प्रेस करते हुए अभी आपने देखा हमने इसमें क्रिम्पिंग की है। इन बालों में और इस बालों में डिफरेंस देखो। अभी हम इसको भी करते हैं, उसके बाद आप देखना कि पीछे का लुक कैसा आता है और फ्रंट में अभी नहीं हुआ उसका लुक आपको क्या लगता है। क्रिम्पिंग ज्यादातर हल्के बाल जिनके होते हैं उनके बालों में बाउंस लाने के लिए, हेवीनेस लाने के लिए हम लोग क्रिम्पिंग करते हैं। अभी हमारी बैक की पूरी हो चुकी है क्रिम्पिंग। बालों में वेव्स आ जाती हैं, बाउंसी लुक आ जाता है और उसके बाद आप आराम से इसको कोई भी हेयर स्टाइल बना सकते हैं इस पे। अब हम फ्रंट की आप करके दिखाते हैं। उसके बाद फिर मैं आपको एक बार पफ भी बताऊंगी कि आप क्रिम्पिंग में पफ कैसे बना सकते हैं। आपको कोई भी हेयर स्टाइल करना है, कुछ भी करना है, आपको ईयर टू ईयर पार्टीशन तो लेनी ही है सबसे मस्ट।
हमने इस साइड की कंप्लीट कर ली है, अब हम दूसरी साइड पे करेंगे। अब आप इसके बाल देखो कितने बाउंसी लग रहे हैं और हैवी लग रहे हैं बाल। और अगर हल्के बाल हैं तो आप क्रिम्पिंग करो, बहुत सुंदर लगती है और हैवी लगते हैं बाल उससे। और अगर आपको पफ बनाना है तो आगे से थोड़े से बाल उठाओ दोनों तरफ से। इसमें आपको कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है अंदर, क्योंकि ये ऑलरेडी हमने क्रिम्पिंग की है तो वो बाउंस आ जाएगा बालों में। बाकी आपको जितना भी पफ उठाना है आप अपने अकॉर्डिंग उठा सकते हो। अगर आपको लग रहा है कहीं से आपका दबा हुआ है या कुछ है तो कॉम की बैक साइड से इसको ऐसे उठा लो। अब हमारा पफ तैयार हो चुका है, बन चुका है। आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है और प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिए और कमेंट्स में लिख के बताइए कि आज का वीडियो कैसा था और आप नेक्स्ट वीडियो में क्या देखना पसंद करेंगे और क्या सीखना पसंद करेंगे। थैंक यू।